अनीता प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। अनीता आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। अनीता मेरी जान आपको किसी ने दिल से याद किया है। अनीता प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अदील और मैं लेकर आया हूँ अनीता नाम की रिंगटोन। अनीता आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अनीता अगर आप किसी भी नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हैं या अगर आप किसी भी नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हैं अनीता नाम की तरह, तो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं और यहाँ से मेरे चैनल को सब्सक्राइब और साथ वाले घंटी वाले बटन पर जरूर क्लिक कर दें और लाइक